अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज से हम कहानियों का एक नया सिलसिला शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है अलिफ लैला जो कि हज़ार दास्तान के नाम से भी मशहूर है और दुनिया में लिखी गई कहानियों की मशहूर और मशहूरमारूफ किताबों में से एक किताब है अलिफ लैला की कहानियाँ फ़िक्शन यानी ख्याली कहानियों पर मुश्तम हैं इनका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं लेकिन इनका इस्लूब और इसमें इस्तेमाल होने वाले अल्फाज अगरचे आजकल नहीं बोले जाते लेकिन उम्मीद है कि ये उर्दू से मोहब्बत करने वालों के लिए एक ग्राम क़दर इजाफा साबित होंगे अरिफ अरिफिल की अहमियत बच्चों के साथ साथ बड़ों के लिए भी बहुत ज़्यादा है और दोनों ही इससे लुत्फ उठा सकते हैं मैं कोशिश करूँगी कि कहानी में मौजूद असल अल्फाज को ही इस्तेमाल किया जाए ताकि नई जनरेशन इन अल्फाज से भी रुशनास हो सके अगर अल्फाज ज़्यादा मुश्किल महसूस हों तो इनके मायने डिस्क्रिप्शन में बता दिए जाएंगे किसी ज़माने में किसा एक हुनर होता था और लोग चौपाल में बैठ कर किस्सा को हजार से कहानियाँ सुना करते थे बाज़ दूसरे ममालिक से आने वाले अफराद भी अपने अपने मुल्कों में राइज रवायात कहानियों की सूरत में बयान किया करते थे हम कोशिश करेंगे कि इस फन को दोबारा से जिंदा किया जाए उम्मीद है कि आप सब इसमें मेरा साथ देंगे आइए हम कहानी का आगाज़ करते हैं कहते हैं समरकंद का एक बादशाह शहर यार अपनी मलका की बेवफाई से दिल बर्दाश्त होकर औरत से ही बदजन हो गया और उसने अपना यह दस्तूर बना लिया हर रोज़ एक नई शादी करता दुल्हन को रात भर पास रखता और सुबह को उसे मरवा देता यह सिलसिला इसी तरह चलता रहा तो मुल्क में औरतों की तादाद कम पड़ने लगी बादशाह के वजीर ने उसे राय दी कि ऐसा आखिर कब तक चलेगा अब तो कोई औरत शादी करने पर भी राज़ी नहीं होती बादशाह ने वजीर की साजिश की और उसे हुक्म दिया कि तुम इसका बंदोबस्त करो वरना मैं तुम्हें भी कत्ल करवा दूँगा अब होता ये है कि वज़ीर परेशानी में घर आता है तो उसकी बेटी उसकी दो बेटियां हैं बड़ी बेटी का नाम है शहजाद और छोटी का नाम है दुनियाजाद अच्छा जी शहजाद अच्छा के वज़ीर की दोनों बेटियां बहुत हसीन और अक्लमंद थीं जिनको बादशाह ने अभी तक माफ़ कर रखा था जब शहजाद ने अपने बाप को परेशान देखा तो वो एक रोज़ हाल दरिया करने लगी वजीर ने बेटी को टालना चाहा लेकिन जब वो बहुत ज़्यादा मुसर हुई तो बादशाह तो उसने आखा का बादशाह की खुली कैफियत उसको बता दी शहजाद ने कहा आप मेरी शादी बादशाह से करवा दीजिए मुझे उम्मीद है कि मैं शहनशाह को इस म से रोक लूँगी बाप ने कहा बेटी तू शायद पागल हो गई है जो ऐसा ख्याल करती है वो कभी ना मानेगा और तेरा भी वही इंजाम होगा जो जानवरों की बोली समझने वाले सौदागर के गधे का हुआ था फिर वज़ीर ने किस्सा सुनाया एक सौदागर को ख़ुदा ने मालो दौलत के अलावा जानवरों की गुफ्तु समझने की नमत भी अता कर रखी थी एक रोज़ वो अपने मवेशी खाने में गया तो देखा कि बैल और गधा आपस में गुफ्तगु कर रहे हैं बैल ने कहा मियाँ गधे तुम तो हो बड़े आराम से मेहनत कम करते हो और गज़ा उल्दा खाते हो मैं सारा दिन हल चलाता हूँ शाम को खुश भूसा खाने को मिलता है गधे ने कहा गलती तुम्हारी अपनी है तुम रोज़ाना मेहनत करते हो आज मेरा कहा मानो कल काम के वक्त से पहले बीमार बन जाओ और घास खाना छोड़ दो मजबूरन मुहाफ़्ज़ तुमको काम पर नहीं ले जाएंगे बैल खुश हो गया और गधे का शुक्रिया अदा किया और इस तजवीज़ पर अमल करने का यकीन भी दिला दिया सदाकर ये सब बातें सुन रहा था उस वक्त तो खामोश रहा और वापस चला आया अगले रोज़ मुलाजिम ने इतलाह दी कि बैल बीमार है सौदाकर ने हंसकर कहा उसकी जगह गधे को ले जाओ नौकर गधे को ले गया और शाम तक हल में जोता रात को जब गधा आया तो बैल ने बहुत शुक्रिया अदा किया कि तुम्हारी तजवीज़ इंतहाई कामयाब रही और मुझे आराम करने का मौका भी मिल गया गधा दिन के दिन भर की मशक्क़त से चूर चूर था और सब तो खामोश हो रहा लेकिन जी मैं सोचता रहा अच्छी नसीहत की थी खुद ही बला में फंस गया वजीर ने यह किस्सा बयान करके शहज़ाद से कहा बेटी तू भी इस ना गधे की तरह अपने आप को मुसीबत में मुब्तला ना कर लड़की ने कहा मैंने जो इरादा कर लिया है उसे ज़रूर पूरा करूंगी वजीर कहने लगा कहीं ऐसा ना होगे मुझे तेरे साथ भी वही सलूक करना पड़े जो सौदागर ने अपनी बीवी के साथ किया था शहजाद ने कहा आप मुझे सौदागर की हकायत सुनाइए और यह भी बताइए कि उस गधे का क्या हाल हुआ वजीर ने कहा अगली सुबह सुबह सवेरे सौदागर फिर मवेशी खाना पहुँचा ताकि गधे और बैल का मामला देख सके आज तफ़ाक़न उसकी बीवी भी साथ थी उस वक्त गधा बैल से पूछ रहा था आज क्या करोगे बैल ने कहा मैं आज फिर बीमार बना रहूँगा गधा बोला नहीं भई ऐसा गजब ना करना मालक कह रहा था बैल तंदुरुस्त ना हुआ तो उसको िब्बा करवा दूँगा इससे बेहतर यही है कि आज तुम अच्छे हो जाओ और काम पर चले जाओ वरना तुम्हारी जान को ख़तरा है सदागर ये गुफ्तु सुनकर हंस पड़ा उसकी बीवी इंतहाई मुतजब हुई तो पूछने लगी आप क्यों हंसे सदागर ने कहा बैल और गधे की बातों पर हंसी आ गई है मुझे बीवी ने दरवा दरियाफ्त किया उनमें क्या गुफ्तु हुई सदागर ने कहा यह एक राज की बात है अगर मैं इसको ज़ाहिर कर दूँ तो मेरी जान को ख़तरा है बीवी ने किया और कहने लगी तुम बहाना करते हो अगर सही बात नहीं बताओगे तो मैं अपने आप को हलाक कर लूँगी सदाकर ने हरचंद समझाना चाहा लेकिन वो बीबी भी अपनी ज़िद पर अड़ी रही और साथ ही रोना पिटना भी शुरू कर दिया सदाकर बहुत परेशान हुआ कि अगर इसको बताता हूँ तो मेरी ज़िंदगी जाती है नहीं तो ये जान खोती है इसी फिक्र में खड़ा था कि कुत्ते ने मुर्गे से कहा कि तू आज भी अपनी मुर्गियों से बदमस्तियाँ कर रहा है मुर्ग बोला क्यों क्या हुआ आज क्या बात है कुत्ते ने कहा आज हमारे मालिका मालिक से कैसा ऐसा रिया रास् दरियाफ़्त करने पर इसरार कर रही है कि अगर मालिक बता देगा तो मालिक की खैर नहीं अगर मालिक नहीं बताता तो मालिका की खैर नहीं बोला मालिक बेवकूफ़ है जो एक बीवी को काबू में नहीं रख सकता मुझे देख पचास पचास मुर्गियों को संभाल कर रखता हूँ अगर ये मेरी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ जरा भी काम करे तो मार मार का सीधा कर दूँ मालिक जितना तो करेंगे और उतना ही सर चढ़ जाएगी ये सनकर सौदागर ने हंटर उठाया और बीवी को मारना शुरू कर दिया और डर गई और सौदागर के कदमों पर गिरकर माफ़ी मांगने लगी कि आइंदा तुम्हारी तो मर्जी के खिलाफ कोई बात ना करूँगी यह हकायत बयान करने के बाद वजीर ने कहा बेटी अगर तू तो अपनी जिद नहीं छोड़ेगी तो मैं तेरे साथ भी यही सलू करूँगा शहजाद ने कहा मेरी दरख्वास्त को मंजूर कर लीजिए मुझे यकीन है कि मैं अपनी हज़ारों बहनों की जान को बचा लूँगी और अगर इस कार्य स्वभाव में मेरी जान चली भी गई तो कोई हर्ज नहीं मजबूरन वजीर बादशाह के पास क्या कहने लगा हजूर मेरी बेटी आपकी अरोस बनेगी बादशाह ने तोजुब किया और कहा क्या तुम्हें मेरा दस्तूर नहीं मालूम क्या तुम चाहते हो कि मैं तुमसे इस मामले में रियायत करूं? लेकिन मैं हरगज़ ना करूंगा। उसने कहा नहीं ऐसी कोई बात नहीं मेरा अहद ऐसे नहीं है कि मैं किसी के लिए तोड़ दो वजीर ने कहा हजूर को इख्तियार है वजीर घर वापस आया और बेटी को कुल माजरा सुनाया वो बोली आप अल्लाह पर भरोसा कीजिए और उसने अपनी बहन दुनिया को भी बुलाया और समझाया आज मैं बादशाह के पास इस इरादे से जा रही हूँ और किसी बहाने से तुम्हें तो भी बुलाऊँगी जब थोड़ी रात बाकी रहे तो तुम कहानी सुनाने के लिए इसरार करना उस वक्त मैं कोई कहानी शुरू कर दूँगी उम्मीद है इस तरह मेरी और मेरी बहुत सी लड़कियों की जान बच जाएगी हसव वादा बादशाह ने शहजाद से निकाह कर लिया <coughs> बादशाह को शहजाद की खूबसूरती पर बहुत प्यार आया लेकिन शहरजाद ने मौका नहीं दिया कि बादशाह उसके साथ कोई ऐसा वैसा काम कर सके लेकिन वो बेख्तियार होकर रोने लगी शहजा शहरजाद शेर्थ ने हाल दरिया किया तो कहने लगी ये तो मैं जानती हूँ क्या आप सुबह को मुझे कत्ल कर देंगे लेकिन मैं चाहती हूँ कि अपनी प्यारी छोटी बहन को अपने पास बुला लूँ और उससे जी भर के बातें भी कर लूँ और उसको देख भी लूँ बादशाह चूँकि दिल उसे दिल से चाहने लगा था ये सुनकर ख़ामोश हो गया और दुनियाजा को बुलाने की इजाज़त दे दी शहजाद ने अपनी तजवीज़ के मुताबिक बहन को बुलाया और अपने कमरे में उसको भी लुटा लिया बादशाह चूँकि शहजाद से मोहब्बत करने लगा था और उस पर उसको चांस दे रहा था कि कहीं उसको अहद के मुताबिक सुबह को कतल ही ना करना पड़े आधी रात गुजरने पर दुनियाजाद ने कहा बहन खुदा जाने सुबह को क्या हो आखिरी बार मुझे कोई कहानी तो सुना दो परेशानी में तो नींद भी नहीं आ रही शहजाद बोली शहनशाह इजाज़त दें तो मैं कोई किस्सा कहूँ बादशाह भी कहानियों का शायक था बखुशी इजाजत दे दी शहजाद ने यह कहानी शुरू की लीजिए अब पहली कहानी शुरू होती है पिछले ज़माने में एक दौलतमंद नौजवान सौदागर था एक मरतबा वो किसी काम से सफ़र कर रहा था रास्ते में एक साया दर्दरफ़त देखकर धूप से बचने को बैठ गया और खाना खाने लगा अभी खाने से फर्क भी ना हुआ था कि एक हैबतनाक शक्ल का जिन तलवार हाथ में लिए सख्त ग़स्से और जोश की हालत में आया सामने और कहने लगा तूने जो खजूर की गुटलियाँ फेंकी हैं उनमें से एक घुटली मेरे लड़के के लग गई जिससे वो मर गया अब मैं तुझे इसके इंतकाम में कदर करूँगा सदाकर इंतहाई परेशान हुआ और जिनसे कहने लगा आप मुझे एक साल की मोहलत दीजिए ताकि मैं अपनी जायदाद और दौलत का इंतज़ाम कर लूँ और कर्ज़ ख्वाहों का कर्ज़ अदा कर दूँ याद गुजर जाने के बाद मैं इस जगह हाज़िर हो जाऊँगा फिर आपको इख्तियार है जो चाहे सजा दीजिएगा जिनने ये रियायत मंजूर कर ली सौदागर आ गया अपने वतन वापस और तमाम हसाबे बाग करके बच्चों को समझाया आखिर साल पूरा हुआ और सबको रोता छोड़ कर हस्वे वादा उस तख़्त के नीचे आकर बैठ गया अभी उसको आए ज़्यादा देखना गुजरी थी कि एक बुरा शख्स फिरनी के गले में रस्सी डाले सामने आया और कहने लगा भाई तुम कौन हो इस वैशतनाग जंगल में तनहा बैठे क्या कर रहे हो सौदागर ने सुनाई अपनी मुसीबत की दास्तान और कहने लगा बूढ़े से जब तक तुम्हारे मामले का इंजाम न लूं देख नहीं बढ़ूंगा यहाँ से आगे थोड़ी देर बाद एक शख्स दो कुत्तों को जंजीर में पकड़े हुए आया और लगा हाल दरियाफ्त करने जब तमाम किस्सा उसको सुनाया तो वो भी ठहर गया उसके बाद एक और आदमी एक खचरी को साथ लिए वहाँ पहुँचा और वो भी उनको देख कर वहाँ रुक गया इन सब लोगों ने अभी अच्छी तरह गुफ्तु भी ना की थी कि सामने से गर्दो गबार हुआ बुलंद और वही हैबतनाक जिन शमशीर भरहना रिए आ खड़ा हुआ और कहने लगा तुम्हारी मोहलत हुई ख़त्म अब करूँगा मैं तुमको कत्ल गरीब सदागर लगा रोने जिन ने जब कत्ल का इरादा किया तो हिरनी वाला बूढ़ा आगे बढ़ा और हो गया दस्त बदस्ता खड़ा जिन के आगे और कहने लगा ऐशा है यना मेरी और इस हिरनी की अजीब वरीब कहानी सुनिए मैं आपको सुनाता हूँ अगर पसंद आए तो सदा इस सौदागर का तनहाई तिहाई गुना माफ़ कर दीजिएगा जिन कुछ देर सोचने लगा और फिर बोला अच्छा चलो कबूल है हिन्नी वाले बूढ़े ने अपनी दास्तान कहनी शुरू कर दी और यूँ हुई पहली कहानी ख़त्म अब हम अपनी दूसरी कहानी के साथ आपके साथ बाद में शेयर करेंगे उम्मीद है आपको यह पसंद आई होगी और उम्मीद है कि आप हमारी इस किस्सा गोई की रवायत में अपना हिस्सा डालने के लिए आ, हमें इस बात के लिए अप्रिशिएट भी करेंगे ताकि हम अब इस सिलसिले को जारी रख सकें बहुत शुक्रिया अल्लाह नगेबान नासिर हो आपका खुदा